हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल एडू दुनिया SKM में। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को इंतज़ार था कि IIT धनबाद में जूनियर असिस्टेंट पोस्ट के लिए जो वैकेंसी है उसका ट्रेड टेस्ट और रिटन टेस्ट का एडमिट कार्ड कब आएगा। तो जी हाँ, उसका एडमिट कार्ड आ चुका है। और अगर आप लोगों ने डाउनलोड नहीं किया है या फिर समझ में नहीं आ रहा है कि कैसे डाउनलोड करना है तो वीडियो में बने रहिए। आज हम लोग वही देखने वाले हैं। लेकिन उससे पहले फ्रेंड्स, जैसा कि इसमें टाइपिंग टेस्ट है और इसमें 40 वर्ड पर मिनट मांगा गया है, तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का डाउट है कि कैसे हो पाएगा, किसका कितना हो पा रहा है, इतना हो पा रहा है कि नहीं हो पा रहा है। तो आप लोग कमेंट सेक्शन में प्लीज़ अपना अपना टाइपिंग टेस्ट बताइए कि आपका कितना वर्ड्स आ रहा है। 40 वर्ड एक्यूरेट आ रहा है, 40 वर्ड पर मिनट से ज़्यादा आ रहा है या फिर उससे कम आ रहा है। जो भी आपका टाइपिंग स्पीड है उसको कमेंट सेक्शन में कमेंट कीजिए ताकि दूसरे स्टूडेंट्स को भी उससे थोड़ा हेल्प होगा। तो आइए हम लोग आगे देखते हैं इसको। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले हम लोगों को कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है और यहाँ पे देखिए मैंने लिखा हुआ है NFR IIT ISM। यहाँ पे देखिए, ये यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है NFR IIT ISM। आपको भी लिखना है और सर्च कर देना है। उसके बाद देखिए, जब यहाँ पे देखिए कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा। जो पहला ऑप्शन आपको दिख रहा है जिसमें लिखा हुआ है NFR रिक्रूटमेंट IIT ISM धनबाद, उस पर क्लिक करना है। उसके बाद कुछ इस टाइप का आपके पास इंटरफेस आएगा। यहाँ पे आपका ईमेल एड्रेस, डेट ऑफ बर्थ, कॉन्टैक्ट नंबर और यहाँ पे नीचे में आई एम नॉट रोबोट पे यहाँ पे आपको क्लिक करना है। उसके बाद सबमिट करना है। तो आइए हम जल्दी से इसका डिटेल्स डाल के सबमिट करते हैं। ये देखिए, सबमिट करने के बाद कुछ इस टाइप का इंटरफेस आएगा और इसमें आपको नीचे जाना है। नीचे यहाँ पे देखिए, नीचे में हम लोग गए तो नीचे में देखिए यहाँ पे आपका देखिए एप्लीकेशन नंबर भी है। यहाँ पे आपका एप्लीकेशन नंबर रहेगा, यहाँ पे नोटिस नंबर है और नीचे में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे आपका नीचे में जो लिखा हुआ ये एडमिट कार्ड फॉर रिटन टेस्ट, उसके नीचे है एडमिट कार्ड फॉर कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट, उसके नीचे है एडमिट कार्ड फॉर ट्रेड टेस्ट। तो तीनों पे आपको क्लिक करना है। तीनों ही एडमिट कार्ड अलग अलग हैं और तीनों ही आपके डाउनलोड हो जाएंगे। तो किसी पे भी आप क्लिक कीजिए, जिस पे आप क्लिक कीजिएगा वहाँ पे आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि ये आपको हेल्पफुल रहा होगा। अगर हेल्पफुल रहा है तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के बीच में शेयर कर दीजिए। तो मिलते हैं तब तक नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर।